नमस्कार जय जगन्नाथ वेलकम टू माय चैनल सस्मिता क्रिएशंस। मु आज आपण मानक सहित शेयर करने को जाऊँगी सिलाई मेसीन बिना किपरि अति सहजरे हेयर रबर बैंड तैयारी करें। चलंतु आरंभ करवा। मु एठारे कॉटन फैब्रिक नहीं जार लंबाई हूँ 20 सेंटीमीटर और चौड़ा 4 सेंटीमीटर। आपण चाहिए सिल्क शिफॉन जेकोसी फैब्रिक नहीं पारिबे। इलास्टिक 8 सेंटीमीटर नहीं। एमती फोल्ड करी सिलाई कर दूची टिके। आपण माने यहाँ को सिलाई मशीन रे सिलाई करि परिबे नहले हाथ रे मते सिलाई करि परिबे। देखो भीतर सिलाई कर दूची। मु कला सूता नहीं आपण मैंने अलग सेम कलर सूता नहीं पारे। आपन को देखा मु कला सूता नहीं सेम कलर हेल्ले जना पड़ोनी। ये परिवार सिलाई कर देवे। यही हेयर रबर बैंड तैयारी करी आपण माने मध्य गोटे छोट बिजनेस स्टार्ट करि परिबे। जदि आपण मानक मो भिडियोटी भल लगी थाए ताहले लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिया पे भूलंतु नहीं। देखंतु फाइनली मो हेयर रबर बैंड बनी जाइछि।